आज बना रही हूँ भिंडी। तो इसका चिकनापन पूरा निकालने के लिए मैंने रोस्ट कर दी उसको बिना ऑयल के। 5 मिनट रोस्ट करने के बाद मैं इसमें ऑयल डाल चुकी हूँ और ये दाल रेडी हो चुका है। कांदा और एक आलू और एक टमाटर कड़ी पत्ता रेडी करके रख दी हूँ। हरी मिर्च और लहसुन मैंने कूट के रख दी हूँ और आटा भी तैयार करके रख दी हूँ। तो फिर उसके बाद में पूरा रोस्ट होने का देखिए तैयार हो चुका है ये भिंडी। क्योंकि डालते टाइम मैं नहीं बताई, डालने के बाद बताई। मोबाइल पकड़ के मेरे को नहीं जमता तो डालने के लिए, क्योंकि आदत नहीं है, धीरे धीरे आदत हो जाएगी इंशाल्लाह। तो इसी तरह आप प्यार दीजिए मेरे वीडियो को ज़रूर। मैं कोशिश करूँगी कि कुछ भी मसाला डालने के टाइम पे आपको मैं शूट करके बता सकूँ कि क्या और किस तरह डाल दूँ। तो जो मैंने काट के रखी थी वो डाल दूँ, बगा दी मुझसे भिंडी बस रेडी हो चुका है।